अस्सलाम वालेकुम। मैंने देखा कि मेरे बटेर भूखे और फीड भी पीसने वाली थी, तो हमने जल्दी से अपने इंजन को स्टार्ट किया और फीड को जल्दी से ग्राइंड किया ताकि बच्चों को जल्दी से ऑफ़र की जा सके फ़ीड, क्योंकि वो सुबह उनको फ़ीड थोड़ी सी, इसलिए हमको दोबारा फ़ीड देनी पड़ी और फ़ीड पीसने वाली थी। आपका बटेर भूखा हो और हेल्दी हो तो किस किस्म का वो शोर मचाता है, आप इस वीडियो में सुनेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर बटेर के मुतल्लिक मालूमात चाहिए तो आप मेरे चैनल पे आ सकते हो, आपको लॉन्ग वीडियो वहाँ पे मिलेंगी जिनमें बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है।